हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा अपनी ऑडियो को आप कैसे क्लियर कर सकते हो, यानी परफेक्ट ऑडियो बना सकते हो बिना किसी स्किल के, एडिटिंग के, बिना किसी सॉफ्टवेयर के। जी हाँ, आपने सही सुना, बिना किसी सॉफ्टवेयर के। आपके पास कोई सा भी माइक हो या फिर माइक भी नहीं है तो भी आप ये काम कर सकते हो, और आपके पास कोई सा भी डिवाइस हो उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। चाहे आपके पास लैपटॉप हो, टैबलेट हो या फिर एक एंड्रॉइड स्मार्टफोन, कोई सा भी। और मैं बता दूं सबसे पहले, मेरा जो डिवाइस है वो 2 हाथ की दूरी पर है, जो कि बहुत दूर है, और यहाँ पर इसकी ऑडियो कैसे रिकॉर्ड हो रही है आप सुन सकते हो, जो कि एडिटिंग की है। और जैसे मैं आवाज रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना, वो मेरे डिवाइस से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कोई भी एक्सटर्नल माइक नहीं है। जो भी हो रहा है उससे ही हो रहा है, ताकि आपको पता चले भाई यहाँ की आवाज को यहाँ पर कैसे पहुंचाया जा सकता है इस वीडियो के माध्यम से। यानी तरीका मैं आपको बताऊंगा, ओनली 1 क्लिक में सब कुछ हो जाएगा। आपको मेनली कुछ भी नहीं करना, अपनी ऑडियो को बस वहां पर डालना होगा। सबसे पहले आपको एग्जाम्पल में बता देता हूँ। तो यहाँ पर मेरा 2 हाथ की दूरी पर है ये डिवाइस। तो आप जो आवाज सुन रहे हो ये है बिना एडिटिंग की। तो यहाँ पर देख सकते हो कैसी आवाज एको आ रही है हल्की सी, और ऐसा लग रहा है भाई बंदा दूर से बोल रहा है। और एडिटिंग के साथ जो आप शुरुआत से सुनते आ रहे थे वो इसी से रिकॉर्ड की गई है, और वो एडिटिंग वाली थी। एग्जाम्पल को तो फिर से देखो, ये अभी तक जो मैं बोला हूँ वो बिना एडिटिंग की थी, और जो अब मैं फिर से बोल रहा हूँ ये एडिटिंग की वाली है। तो आप सुन सकते हो भाई कितना फर्क है एडिटिंग के साथ और बिना एडिटिंग के। वॉइस एडिटिंग, तो यहाँ पे आपको मेनली कुछ भी नहीं करना होगा। वॉइस एडिटिंग के मामले में स्किल हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो आपको अपनी ऑडियो बेहतर बनाने के लिए करना क्या होगा, सबसे पहले आपको चाहिए क्रोम ब्राउजर। जी हाँ, क्रोम या कोई सा भी ब्राउजर ले लेना है आपको। आपके पास कोई सा भी डिवाइस हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, चाहे आपके पास iOS डिवाइस हो, एंड्रॉइड डिवाइस हो, पीसी हो, लैपटॉप हो, टैब हो, कोई मैटर नहीं करता। बस आपको पास चाहिए एक इंटरनेट कनेक्शन एंड ब्राउजर। तो अपने डिवाइस की स्क्रीन पे चलते हैं, बताता हूँ आपको आगे का प्रोसेस। आप किस तरह से अपनी ऑडियो को यहाँ से यहाँ तक पहुँचा सकते हो। तो किस बात का इंतजार है, चलिए शुरू करते हैं वीडियो को विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम। तो वैसे यहाँ पे मैंने अपना ब्राउजर ओपन कर लिया है अपने डिवाइस में। यहाँ पर आपको सर्च करना है स्पीच अडोबी, इसको सर्च करना है। यहाँ पर आपके पास एक वेबसाइट आएगी broadcast.adobe.com। तो यहाँ पर आपको चले जाना है। चले जाने के बाद यहाँ पर आपके पास ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर ये बीटा स्टेज में यानी अभी अर्ली एक्सेस में है। तो यहाँ पे अभी के लिए तो ये फ्री है, पर इन फ्यूचर पेड हो जाए मुझे पता नहीं है, पर जहाँ तक फ्री है एंजॉय। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको साइन इन करना होगा। तो यहाँ पे साइन इन करने के लिए कुछ भी नहीं करना है, ओनली अपनी जीमेल से आप साइन इन कर सकते हो, गूगल अकाउंट से। तो यहाँ पे देख सकते हो कंटिन्यू विद गूगल, कंटिन्यू विद फेसबुक, या फिर आपके पास एप्पल आईडी है तो वहां से भी आप कर सकते हो। तो मैं आप करूंगा गूगल से। ओके, ओनली गूगल से क्लिक करो और अपने जो भी ईमेल या जीमेल आप ऐड करना चाहते हो अकाउंट, उसको ऐड कर लेना। ऑटोमेटिकली साइन इन हो जाएगा, और इसमें कोई भी लिमिटेशन नहीं है। पर हाँ, एक लिमिटेशन है जो आपको मैं अभी बता दूंगा। तो यहाँ पर मैंने साइन इन कर लिया, और यहाँ पर आपके पास ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर एग्जांपल यहाँ पर भी आपको दिया हुआ है, देख सकते हो। पहले ये बिना एडिटिंग के I'm in a conference room with the window open, and it's pretty echoey in here too. Not the best place to record on. और ये ऑन करने के बाद एडिटिंग के साथ यहाँ पे करते हैं अपनी ऑडियो को अपलोड। और यहाँ पर ये 2 ही फाइल सपोर्ट करता है, MP3 एंड WAV फाइल। ओनली ये 2 ही फाइल को सपोर्ट करता है। अगर आपकी ऑडियो कोई दूसरी फाइल में सेव हुई है तो उसको कन्वर्टर की मदद से कन्वर्ट कर लेना। प्ले स्टोर के ऊपर और विंडो में भी काफी सारे कन्वर्टर आते हैं। ओके, तो यहाँ पे करते हैं अपलोड के ऊपर क्लिक। यहाँ पर करते हैं फाइल को सेलेक्ट एंड अपनी फाइल को ढूंढते हैं, यानी अपनी ऑडियो को ढूंढते हैं कहाँ पर वो रखी हुई है। तो ये रही हमारी फाइल, करता हूँ मैं सेलेक्ट। ओके, तो यहाँ पर अपलोड होना शुरू हो चुकी है, और यहाँ पर अपलोड होने के बाद कुछ टाइम लगेगा, तो यहाँ पर वेट कर लेना। मेरी ऑडियो ज़्यादा लंबी नहीं है, लगभग 3 से 4 मिनट की होगी। तो देखते हैं कितना टाइम लगता है इस ऑडियो में। तो यहाँ पर लिखा है सम फाइल कैन टेक अप टू। ओके, ये हो भी चुका है, वाओ वेरी फास्ट। तो यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले बिना एडिटिंग के। ओके, मतलब किसने क्या किया है वो बाद में देखेंगे। हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा अपनी ऑडियो को आप कैसे क्लियर कर सकते हो, यानी परफेक्ट ऑडियो बना सकते हो बिना किसी स्किल के, एडिटिंग के, बिना किसी सॉफ्टवेयर के। जी, तो फर्क तो आपको दिख रहा होगा, पर हाँ अभी थोड़ी ऐसे लग रही है बबल की आवाज आ रही, मतलब मेरे से। तो मतलब ऐसा लग रहा है पानी के अंदर बोल रहा हूँ मैं। पर मैं बता दूं अभी बीटा स्टेज में, पर अभी भी काफी अच्छा वर्क करता है ये। तो एको हो रही थी, एको बिल्कुल हटा दी। बैकग्राउंड में हल्की फुल्की नॉइस थी, वो भी इसने हटा दी। तो काफी अच्छा वर्क किया है इस एप्लीकेशन ने हमारे लिए। सिंपली यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है, और अगर आपको दूसरी फाइल और अपलोड करनी है तो यहाँ से आप कर सकते हो, पर हमको नहीं करना। अभी हमारा हो चुका है काम, तो करते इसको डाउनलोड। और जो ये डाउनलोड फाइल हो रही है, देखो मैंने अपलोड की थी ओनली 4 से 6 MB की फाइल थी, और ये जो हमको प्रोवाइड कर रहा है पूरा प्रोसेस करने के बाद 30 MB की फाइल हो चुकी है। तो इसको करते हैं डाउनलोड। यहाँ पे डाउनलोड होना शुरू हो चुकी है हमारी फाइल। तो यहाँ पे ये डाउनलोड भी हो चुके। तो यहाँ पर इसको अपनी ऑडियो के साथ ऐड करो, अपनी वीडियो के साथ ऐड करो, और
इंजॉय, समझ रहे हो ना, मतलब सिंपल प्रोसेस है। और इस तरीके से आप अपनी ऑडियो को एडोबी ब्रॉडकास्ट की मदद से और अच्छा बना सकते हो अगर कुछ प्रॉब्लम है ऑडियो में तो वैसे अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे और मोर वीडियोस के लिए। और हाँ, इस चैनल पे मैं वही नॉलेज दूंगा जो मेरे पास है, यानी मैं जो सीखता हूँ वही आपको सिखाने की कोशिश करूंगा इस चैनल के ऊपर। तो अगर आपको मेरी बातें समझ में आती है, जिस तरीके से मैं आपको बताता हूँ वो आपको अच्छा लगता है, तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। और हाँ, एक चीज जरूर बोलना चाहूंगा आपको, वीडियो में क्या अच्छा लगा क्या नहीं लगा, किस चीज के ऊपर हमको इम्प्रूव करना चाहिए वीडियो में, ये नीचे कमेंट आप कर सकते हो, ताकि हमको हेल्प हो जाए कि हाँ भाई ये इस वीडियो में हमारी गलती है और इस वीडियो में हमको ये सही करना चाहिए और बेटर हम कर सकते हैं। तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो आपको क्या बुरा लगा क्या अच्छा लगा, अपनी राय इस वीडियो के लिए। तो मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, टेकिंग गुड बाय, सी यू सून।